जी तो अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे आप सब लोग। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे। आज के ब्लॉग में करते हैं आपको कुछ आमदीद। जैसा कि आप देख रहे हैं तो ये वीडियो मैंने अभी रिकॉर्ड की है सैंड सीमेंट प्लस वाइट कंक्रीट की, जो कि बड़ी धुआंधार किस्म की थी और फ्लोर क्रमलिंग की गई है, जो कि आप लोगों को बड़ी पसंद आने वाली है। तो कुछ शेप जो है वो मैंने बचा के रखी थी। मैंने सोचा कि आप लोगों के सामने क्रमल करेंगे ताकि आप लोग भी इसके मज़े से ले सकें। और क्रमलिंग मामा चुप करके करना अच्छा रिक्वेस्ट होती है। हाँ जी, ना उस तरफ जाती है तो सही। मैं कहती इसी फ्लोर करने कर देते हैं, लेकिन पहले इसको उधर लेके जाएंगे ना फिर वो मुझे रखें, सब कुछ रखें। डैम भी लिया। ये देखें जी, ऐसे होता है बाजू का जो है ना, चीज़ रखते रखते हमसे डैमेज हो जाती है। मतलब गिर जाती है और फिर वो देखें क्रश हो गया। ऐसे जैसे जहाज़ क्रश हो जाता है ना, ऐसे ये हमसे क्रश हो जाता है। तो चलें इसकी क्रमलिंग करते हैं आपके सामने। ये जो ब्लैक धागा सबको नज़र आ रहा है ना, ये ब्लैक धागा बांधा है मुझे मेरे बेटे ने। और ऊपर ना इधर ना इधर मेरा आता है। तो आपके सामने क्रम्बल करनी थी बट वो टूट गई, क्या कर सकते हैं, खुद ही गिर के टूट गई है। ये थोड़ी सी डैप है। ये डैप है नहीं, ये डैप हुआ है उस दिन बारिश में। ये बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा मज़े का रहा है ये का। पर ये हकीकत है कि बहुत मज़े का है। जब ये ड्राई था तो ये बहुत मज़े का था। बस जी तो कैसी लगी आज की क्रम्बलिंग और ये धुआंधार किस्म की। लोग अमूमन कहते हैं ना कि आप लोग बहुत बोल के बीच में करते हैं, तो आज हम लोग आपस में कुछ भी नहीं बोले। तो नहीं अभी ना डालो, अब मैं जो है ना आप लोग के सामने इसे शिफ्ट करती हूँ, ठीक है, इसकी शेप्स बनाने के लिए, क्योंकि ये भी किसी की रिक्वेस्ट थी कि आप लोग सामने सामने शेप्स बनाया करें। तो देखते हैं टाइम को निकालते हैं, कैसे निकालते हैं वो तो अभी हम जब बनाने बैठेंगे तो हमें समझ आएगी कि कैसे करना है। चलिए पहले हम इसको शिफ्टर से शिफ्ट करेंगे, क्योंकि देखिए इसमें कुछ जो है ना ये बहुत मोटी मोटी सी गिल्टियाँ बन गई हैं, जिनको निकालना बहुत ज़रूरी हो गया। अगर हम इसको नहीं निकालेंगे तो फिर वो हमारे हाथों में चुभेंगे और हाथों को डैमेज कर देंगे, और फिर जो है वो हमारा काम जो है वो वहीं पे रुक जाएगा। ठीक है, तो अभी मैं इसको शिफ्ट करती हूँ। बुशा इधर आओ। ऑन है, रुकना, सामने ले लो, सामने ले चुके हो। शिफ्टर है। मैंने सोचा कि इसको, मैंने अभी आपको बताया कि मैं इसको थोड़ा शिफ्ट कर लेती हूँ, तो इसको मैंने इसलिए यहाँ पे रखा। ये देखिए जो थोड़ा सा मोटा मोटा सा है ना, इसको मैंने सोचा कि यहीं पे साइड पे निकाल लेते हैं। बाकी इसके अंदर ये शिफ्ट करना ज़रूरी इसलिए हुआ है कि ये देखिए इसमें बहुत मोटी मोटी सी हो गई है ना गिल्टियाँ, वो हाथों पे चुभती हैं।
अब आपको नज़र आ रहा होगा कितने मज़े का जो है ना इसका कलर है असल में। ये काम बहुत हैवी है, बहुत ज़्यादा। ऐसे होता है कि जब हमारा ये टेक्सचर ख़राब होने लगता है ना, हमें लगता है कि ये ख़राब हो रहा है, तो हम इसको रिन्यू करते हैं। और रिन्यू ऐसे करते हैं, ठीक है। उसके बाद अभी मैं आपसे बाद में मिलूँगी जब मैं इसको सारे को कर चुकूँगी, और फिर मैं इसका पानी डाल के शेप्स बनाऊँगी। चलो थोड़ा अच्छा, पहले क्लिक कर दे, थंबनेल ले लूँ बस। आए, जिधर मैं बैठी हुई उधर आए। छोड़ दे, चलो इधर ही वहीं से ठीक कर है। दिया। यहाँ चलो। छोड़ दिया। ब्लॉग कंटिन्यू कर लें। ये देखें आज गंदम का काम हो रहा है, तो ये देखें दो इधर हाँ मेहमान आ गए लम्मा हैं। उधर भी थी ये दो मेहमान इधर आ गए सुसरी। हैं, तीसरा मम्मा ये मेहमान रही। ये रहा। ये मेहमान कहीं कहीं से अब उड़ उड़ के आएंगे। तो ये काम असल में वो मैं कर रही थी शिफ्ट, आप लोगों ने देखा था, उसमें मुझे हो जाएगी काफ़ी टाइम। और मगरिब होने वाली तो है, मगरिब वीडियोस भी नहीं रिकॉर्ड कर सके मम्मा की वजह से, कल कर लेंगे। चलो तो मगरिब का टाइम होने वाला है, इसलिए मैंने सोचा कि वो काम हम कल के लिए रखेंगे यार, और आपको वो आ वाला जाएंगे। व्लॉग भी कल के लिए रखेंगे। अगर हम व्लॉग वहाँ से कर सके कंटिन्यू तो ठीक है, अदरवाइज़ हमने सोचा कि इसको यहीं पर अब एंड करेंगे, ठीक है। तो ये मैं क्रमलिंग कर देती हूँ अपने तमाम सब्सक्राइबर्स के लिए, सब चाहने वालों के लिए। तो ये देखें जी, सबके लिए क्रमलिंग हो रही है। आए तो आए बाइक मुझे क्या। हाँ जी, तो बुशा मुझे कह रही थी कि मम्मा जी हम इसकी भी फ्लोर क्रमलिंग ही कर लेते हैं, तो आप लोग बताइएगा कि क्या इसकी हम फ्लोर क्रमलिंग करें। यार ये नहीं तोड़नी थी ना बुशरा। थोड़ा मजा लिया मैंने भी। अच्छा, तो जिसने मुझे बर्थडे विश किया उस सब का बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कल किसी ने किया हुआ था बकवास क्रमलिंग, तो मैंने उसका आंसर दे दिया कि तुम थोड़ी ना कर रही हो जो बकवास क्रमलिंग। कैसा दिया? अच्छा दिया ना। अब मैंने यही सोचा है कि बजाय हम लोग हर्ट हों और जो हमें हर्ट कर रहा है, क्यों ना हम उसको आंसर ही ऐसा दें। अच्छा, जिसने मुझे बर्थडे विश किया उसका बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और सॉफ्ट वॉइस ने भी मुझे विश किया, मेरी कोलीग में, और तकरीबन सब एस्मर आर्टिस्ट ने किया। अच्छा, जिसमें मुझे एक जो ए आ रहा है उसकी मुझे समझ नहीं आई। उन्होंने मुझे मेंशन तो किया है जस्ट अपने टाइटल में ना कि SH4ASMR हैप्पी बर्थडे, बट उन्होंने अपने व्लॉग में, मैंने पूरा सुना फिर कल रात को बैठ के, तो पूरे व्लॉग में उन्होंने कहीं पर भी मेरा नाम या मुझे विश नहीं किया। आई थिंक वो भूल गई थी, वो उन्होंने व्लॉग वैसे ही पहले से बनाया हुआ था, उनको याद आया और उन्होंने वो ऊपर वो कर दिया मेंशन, तो तब मैंने उनका आंसर नहीं दिया और मैंने सोचा कि मैं अपने व्लॉग में ही उनको फिर कह दूँगी कि थैंक यू, ठीक है। तो वहाँ आंसर देना मैंने मुनासिब नहीं समझा क्योंकि वहाँ मेरा जिक्र नहीं था। चलो थोड़ी सी हेल्प बेटी की दिखाएंगे, सारा दिन तोड़ देंगी। इसकी भी फ्लोर करेंगे, अच्छी लगे आपको? करेंगे? हाँ, हो चलो। सकती है। चलो रुके, मैं लेके चलती हूँ। हाँ इधर आ, इधर नीचे करें ना रेड ग्रीटी की, बाद में उठा लेंगे। रेड की रीति है, इसकी भी थोड़ी सी क्रमलिंग कर लेते हैं आप लोगों के सामने। मम्मा ये आपके काबू आने वाला है। ये तो बहुत हार्ड हो गया यार, ये ये क्या। इसकी फ्लोर पे होगी। हाँ, ये बहुत ज़्यादा, ये देखिए है तो बहुत डस्टी मस्ती सा, डस्टी यानी मस्ती, ठीक है। पर ये ना यार चारकोल में क्यों मिक्स कर रही है। पर ये बहुत हार्ड हो गया है, शायद ये रखा काफ़ी दिन से है, इसके ऊपर बारिश गिर गिर के ना। बारी का इंतज़ार कर रही थी मैं।
अच्छा, ये जो ब्लैक धागा है ना, ये देख रहे हैं आप लोग, ये बांधा है मुझे मेरे बेटे ने। क्या आपको कहता है नजर ना मम्मा जी लगे? आपको नजर ना लगे। मैंने कहा अल्लाह तेरी शान। मारा देरी ना करें ना मम्मा, आराम से प्यार से करें मम्मा, आप तो अंधाधुंध से रो गई हैं। रुके, अब आपने नीचे तो गिरा ही दिया, बाकी नीचे करें। बाकी हम नीचे करते हैं क्रमलिंग। मम्मा वो मेरा था ना, जिसने करनी हो वो ऐसे कर ले। मैं भी ये तोड़ लूँगी। सारे जो है ना मैं ऐसे ही तोड़ दूँगी, लेकिन ये बहुत सारे हैं मम्मा, मैं नहीं दूँगी ये अपना। मम्मा ये कितना मज़े का है वो। कोई कोई बहुत मजे का है, कोई कोई बहुत हार्ड है, क्योंकि वो बारिश गिर गई है। जिसके ऊपर बारिश गिर गई है वो हार्ड है। मुझे मैं तो कहती हूँ इसको रिकॉर्ड कर ही जाते वीडियो। चलें जी, अभी अब इसको भी मैं एंड पे करके ना फिर आप लोगों से चाहूँगी इजाज़त। और ये हो गई है बहुत सारी क्रमलिंग ही क्रमलिंग। ये वीडियोस हम लोग कल रिकॉर्ड करेंगे, शादी पे भी जाना है कल। कोई पता नहीं, मैं इसको कह रही हूँ अभी कर लें, मगरिब होने क्योंकि वाली है साफ मम्मा। आ रहा है, बिल्कुल क्लियर कैमरा आ रहा है। चलो हाथ हटाओ। मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा यूँ आता है। मम्मा ये तोड़ नहीं करूँगी। मम्मा पीछे वाले कैसे इतने सॉफ्ट हैं? पीछे बारिश नहीं थी ना। ओह माय गॉड। बना जाओ रे, इसका सेटअप इधर ही बना। एंड करो ना, अब झाड़ू मार दें। एंड करो इसको जल्दी। मैंने सोच लिया तो बस करो। चलिए जी, आज के ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। दुआ में हमें याद रखें, और कोई हमसे मिस्टेक हो जाए तो काइंडली उसे इग्नोर किया करें, और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। और थैंक यू सो मच फॉर 4K। हाँ जी, तो 4K का सेलिब्रेशन बहुत वीडियोस शुक्रिया आप इंशाल्लाह लोगों आएंगी का बारिश के कि बाद। 4K आपने हमारा करा दिया। वो आएगा बारिश के बाद इंशाल्लाह, क्योंकि कल परसों से फिर बारिश चाहिए। इन बारिशों के बाद इंशाल्लाह आपको बड़ी अच्छी धमाकेदार किस्म की स्टीमर की और दूसरी वीडियोस जो है ना, बुशा ने कुछ सोची हुई है। मैंने नहीं कुछ भी सोचा हुआ, बुशा ने सोचा हुआ। ये मुझे कह रही थी मम्मा जी मैंने कुछ सोचा है। मैंने कहा चलो ठीक है, अगर सोचा है तो हम कर लेंगे। तो हम ब्लॉग को यहीं पे करते हैं एंड। दुआ में हमें दुआओं में रखें याद, मुझे बुशा को और तमाम मेरे घर वालों को अपनी दुआओं में याद रखा करें, क्योंकि हमें आपकी दुआओं की बहुत अशद ज़रूरत है। और ब्लॉग को करते हैं इधर ही एंड। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एवरीवन। अल्लाह हाफिज़।